रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो दोस्तों? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर अफियत से होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको स्ट्रेस इंड्यूस्ड कफ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि स्ट्रेस इंड्यूस्ड कफ क्या होती है, इसमें पेशेंट को कौन कौन से सिम्टम देखने को मिलते हैं और वो कौन सी रीजन होती है जिसकी वजह से पेशेंट को एक साइकोजेनिक कफ या फिर एक फंक्शनल कफ का इशू जो है ना वो देखने को मिलता है। दोस्तों, स्ट्रेस इंड्यूस्ड कफ जिसे हम ज़हनी दबाव से होने वाली कफ भी कहते हैं, यानी ऐसी खांसी जो कि माइंड के साथ अटैच हो। यानी अगर कोई इंसान बहुत ज्यादा स्ट्रेस लेता है और उसके साथ ही उसको एक कफ जो है ना वो स्टार्ट हो जाती है, तो इस वीडियो में मैं आपको इस कफ के रिलेटेड डिटेल में इंफॉर्मेशन दूंगा। दोस्तों, इस कफ के बारे में आपको इसकी रीजन के बारे में बताऊंगा, इसमें पेशेंट को कौन कौन सी अलामत देखने को मिलती है उसके बारे में बताऊंगा और लास्ट में मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा जो कि बहुत ही अच्छी तरीके से स्ट्रेस इंड्यूस्ड कफ को खत्म करने के लिए अपना रोल प्ले करती हैं। ये तमाम इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। मैं हूं डॉक्टर उमर और आपको अपने चैनल होम्योटेक में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, अगर किसी की कोई क्वेरी है या फिर अगर किसी ने कोई ट्रीटमेंट करवाना है तो वो नीचे मेरी ईमेल के ऊपर अपनी अलामत बताकर फिर अपनी रिपोर्ट सेंड करके अपना ट्रीटमेंट करवा सकता है। स्ट्रेस इंड्यूस्ड कफ जिसे हम फंक्शनल कफ भी कहते हैं या फिर साइकोजेनिक कफ भी कहते हैं, यानी दोस्तों ये एक ऐसी खांसी होती है जो कि हमारे जहनी दबाव के साथ अटैच होती है। यानी दोस्तों इसको हम जहनी दबाव से होने वाली कफ भी कहते हैं, या ऐसी खांसी जो कि अगर कोई इंसान बहुत ज्यादा स्ट्रेस लेता है या बहुत ज्यादा परेशान होता है और उसके साथ उसको एक कफ का सिम्टम देखने को मिलता है, तो इस वीडियो में मैं आपको इस डिजीज के बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन देता हूँ। इन दोस्तों ये ऐसी कफ होती है जिसमें जहनी दबाव, घबराहट या फिर परेशानी या फिर एंजाइटी के साथ ये कफ जो है ना वो स्टार्ट होती है, और या दोस्तों ऐसी सिचुएशन में ये कफ जो है ना वो ज्यादा हो जाती है। इन दोस्तों इसमें जो लंग्स होते हैं उसमें किसी किस्म का कोई इन्फेक्शन नहीं होता या इसमें किसी कोई भी संगीन डिजीज जो है ना वो नहीं होती। दरअसल ये जो कफ होती है ये माइंड के साथ अटैच होती है। जब इंसान बहुत ज्यादा परेशान होता है, जब बहुत ज्यादा पैनिक में जाता है, तो उसकी वजह से ये कफ जो है ना वो पेशेंट को देखने को मिलती है। इन दोस्तों ये असल में ये जो डिजीज होती है इसमें साबी निजाम होता है, उस साबी निजाम की हसासियत की वजह से दोस्तों जो नेक वाला रीजन होता है उसमें एक हसासियत जो है ना वो देखने को मिलती है, और उसकी वजह से पेशेंट को एक नेक वाले रीजन पे एक इरिटेशन का सिम्टम जो है ना वो देखने को मिलता है, और इसके साथ ही गले में एक हल्की सी जलन जो है ना वो होती है, और इसके साथ पेशेंट को एक कफ जो है ना वो देखने को मिलती है। दोस्तों ये जो कफ होती है ये खास तौर पे दिन के टाइम जो है ना वो ज्यादा होती है, और उसके साथ ही जब किसी इंसान को टेंशन हो, कोई परेशानी हो, उसमें ज्यादा जो है ना वो देखने को मिलती है। दोस्तों जो सोते वक्त ये खांसी जो है ना वो कम हो जाती है या खत्म हो जाती है, तो इस कंडीशन को हम स्ट्रेस इंड्यूस्ड कफ कहते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको इसकी अलामत के बारे में बताता हूँ कि वो कौन कौन सी अलामत होती है जो कि पेशेंट को स्ट्रेस इंड्यूस्ड कफ में देखने को मिलती है। तो सबसे पहले दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट अलामत पेशेंट को देखने को मिलती है वो होती है खुश्क खांसी, यानी पेशेंट को ड्राई कफ जो है ना वो देखने को मिलती है। उसके साथ गले में एक इरिटेशन जो है ना वो देखने को मिलती है। उसके साथ पेशेंट जब भी बात करता है तो उसको एक कफ जो है ना वो देखने को मिलती है। उसके साथ पेशेंट को एक फीवर या फिर एक स्पूटम यहाँ पे एक चेस्ट का इन्फेक्शन जो है ना वो पेशेंट को नहीं होता। और उसके साथ पेशेंट को जब भी एंजाइटी होती है उसकी एक तेज दर की धड़कन के साथ साथ पेशेंट को एक कफ जो है ना वो देखने को मिलती है। आपको इसकी कुछ रीजन के बारे में बताता हूँ कि वो कौन कौन सी रीजन होती है जिसकी वजह से इंसान को स्ट्रेस इंड्यूस्ड कफ जो है ना वो देखने को मिलती है। तो इसमें सबसे पहली मोस्ट इंपोर्टेंट रीजन होती है वो होती है ज़हनी दबाव। इन दोस्तों अगर किसी इंसान बहुत ज्यादा स्ट्रेस में रहता है तो उसकी वजह से ये अलामत जो है ना वो देखने को मिलती है। और उसको अगर कोई इंसान बहुत ज्यादा एंशियस है या फिर किसी पैनिक अटैक के अंदर आता है तो उसकी वजह से पेशेंट को ये सिम्टम देखने को मिलता है, या फिर दोस्तों किसी डिप्रेशन की वजह से पेशेंट को ये सिम्टम देखने को मिलता है, या फिर किसी ओवर थिंकिंग की वजह से पेशेंट को ये कफ जो है ना वो देखने को मिलती है, या फिर दोस्तों किसी ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस की वजह से पेशेंट को ये सिम्टम जो है ना वो देखने को मिलता है, या फिर दोस्तों अगर किसी इंसान को असाबी निजाम की वीकनेस है तो उसकी वजह से पेशेंट को ये सिम्टम देखने को मिलता है। तो अब मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताता हूँ जो कि बहुत अच्छी तरीके से स्ट्रेस इंड्यूस्ड कफ को खत्म करने के लिए अपना रोल प्ले करती हैं। दोस्तों इसमें सबसे पहली मोस्ट इंपोर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है वो है लैक्सिस। दोस्तों लैक्सिस ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब किसी इंसान को खाना खाते वक्त, बात करते वक्त जो है ना कफ का सिम्टम देखने को मिलता हो, तो ऐसे केस में पेशेंट को जो लैक्सिस होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है वो है ब्रायोनिया।
दोस्तों ब्रायोनिया ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब किसी इंसान को गर्म मकान में दाखिल होते वक्त जो है ना कफ का सिम्टम देखने को मिलता हो, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन ब्रायोनिया बहुत अच्छा वर्क करती है। दोस्तों इसके अलावा भी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि एज पर सिम्टम एज पर डायग्नोज के बाद रिकमेंड की जाती है, तो कि स्ट्रेस इंड्यूस्ड कफ के केस में पेशेंट को बहुत अच्छी तरीके से कवर करती है। दोस्तों सबसे गुजारिश है कि कोई भी मेडिसिन किसी भी सेल्फ प्रैक्टिस के तौर पर इस्तेमाल ना करें, आप नजदीकी किसी होम्योपैथिक डॉक्टर की गाइडेंस में ही इस्तेमाल करें। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी दबाएं ताकि आप मेरे नई आने वाली वीडियो के बारे में अपडेट रह सकें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।